मैंने बाइक को पूरा फिट कर दिया है इसका, और अभी देख सकते हो आप कितनी मस्त लग रही है। वे कान दर्द होगी मेरे तो। ओ भाई कुत्ता डर गया। अरे जाओ यार, रोकी क्यों यार। हाँ Shorty gon' body back. You don't want nobody else. सो हेलो गाइस, दिस इज़ सूरज जोशी। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आप लोगों को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। और अभी मैं जा रहा हूँ ऐसे ही मानेसर साइड को, वहाँ पे एग्जॉस्टर चेंज करते हैं। मैंने अपना वाला एग्जॉस्टर लगा दिया था, और आपको याद होगा कि हमने ड्यूक में भी एक एग्जॉस्ट लगाया था ब्लैक कलर का। तो दोनों एक्राफोबिक थे, पर जो ड्यूक वाला एग्जॉस्ट था उसके में आवाज़ नहीं आ रही, साउंड उतना अच्छा नहीं आ रहा था। तो मैंने कहा एक बार मैं अपने में लगा के ट्राई करता हूँ, फिर देखते हैं कि साउंड कैसा आता है। तो अभी मैं उसका एग्जॉस्ट भी लेके आया हूँ, तो अभी खोलेंगे और मस्त फिट करेंगे। तो देखते हैं दोनों में से साउंड किसकी तगड़ी है। उसने जो है वो ऑनलाइन मंगाया था, और मैंने दिल्ली से ही लेके आया था खुद ख़रीद के। तो अभी दोनों में चेक करते हैं कि भाई कौन सा एग्जॉस्ट जो है वो तगड़ा है। और अभी हम पहुंच गए थे मानेसर। बस यहाँ से थोड़ा सा आगे को जाते हैं, वहाँ पे एग्जॉस्ट चेंज करेंगे। और अभी हम रुके थे यहाँ पे, यहाँ से मस्त हम अभी एग्जॉस्ट चेंज करेंगे। और यहाँ से व्यू देखो आप, कितना मस्त लग रहा है भाई साहब। और वो रहा चंपावत हमारा सामने, और अभी हम इतनी दूर पे आए हैं। और ये रहा पवन भाई। अभी हम इसका एग्जॉस्ट निकालेंगे, और मैंने भी बैग में रखा है एग्जॉस्ट। तो अभी देखते हैं कैसा साउंड करता है भाई। बूम, ये रहा अपना एग्जॉस्ट एक्राफोबिक का, और ये भी एक्राफोबिक का ही है। तो अभी देखते हैं, अभी इसको निकालेंगे और इसको फिट करेंगे तो साउंड कैसा आता है। गाइस, अभी पहले मैं आपको इसकी और साउंड सुना देता हूँ। ये बहुत क्रेजी और लाउड है भाई। और अभी हम चेक करेंगे इसका साउंड। तो अभी इसको खोलते हैं फटाफट, पर ये बहुत ज़्यादा गर्म हुआ है अभी। तो मुझे तो बहुत ज़्यादा ही गर्म लग रहा है, ये हाथ लाल हो जाएंगे भाई आज तो। यहाँ पर से तो ये गर्म नहीं हुआ है भाई, और जगह से तो गर्म हो गया ये। और निकल गया अपना एग्जॉस्ट। ये भी एक्राफोबिक का है, और ये भी एक्राफोबिक है। ये दोनों एक्राफोबिक हैं। और भाई हाथ जो गर्म हो रहे हैं ना। सो गाइस, अब इसको करते हैं फिट, और फिर इसका एक राउंड मार के आते हैं। मुझे तो पर इसका साउंड कुछ ज़्यादा ही लाउड लग रहा है भाई। और अभी रखते हैं इनको बैग में मस्त से। भाई अभी भी इतना गर्म हो रखा है, देख तो सही। बूम, सही आ रही है क्या आवाज़? और अभी मैंने बाइक को पूरा फिट कर दिया है इसका, और अभी देख सकते हो आप कितनी मस्त लग रही है। हम जा रहे हैं वो नीचे साइड, एक बार चला के देखते हैं इसको। मस्त साउंड आ रहा है नहीं आ रहा है। पर अभी तो इसका डीबी कलर निकाला है, पर आवाज़ सही है। पर इसकी थोड़ी ज़्यादा ही मोटी आवाज़ है भाई। और अभी हम जा रहे हैं थोड़ा नीचे तक, वहाँ से ऊपर को आते हुए आवाज़ चेक करते हैं, फिर वापस अपना ही वाला लगाएंगे। ये एकदम फ्री फ्लो हो गया है, तब इसका जो साउंड है वो और ज़्यादा भाई।
पटाखे फोड़ दे दिया। मेरे वाले भी फूटते हैं पटाखे। और भाई आवाज़ सुनो। ओ भाई कुत्ता डर गया। क्योंकि साउंड भी बहुत तगड़ा आ रहा है वैसे। बस और अभी हम अपने वाला इसमें एग्जॉस्ट लगाएंगे तो आपको पता तो चल गया होगा कि इसमें डीप कलर लगा रहा है। नहीं, अपना ही वाला फिट कर दूंगा ना एग्जॉस्ट भाई। पर इसका जो एग्जॉस्ट है ये भी बढ़िया है, पर इसकी थोड़ी मोटी आवाज़ है, हैं? डीप कलर लगा। और भाई ऐसा अगर दोनों फिट कर दी जाए तो भाई कितना तगड़ा लुक आएगा। वे कान दर्द होगी मेरे तो भाई, बंदे कर दे। कहनी नहीं आ रही है। फाइनली हमने इसको अपना वाला एग्जॉस्ट फिट कर दिया था और अभी हम अपने वाली की साउंड सुनाते हैं आपको। भाई इस वाले की तो बहुत ज़्यादा लाउड आ रही थी क्योंकि इसमें डीबी कलर भी नहीं है और ये अभी से इतना गर्म हो गया है और हमने ज़्यादा कुछ किया भी नहीं। पर भाई जो अपने वाले का साउंड है ना वो ही मुझे बहुत ज़्यादा बेस्ट लगता है। ओ भाई, और हमने इसको कर दिया था पैक और अब अपने वाली की साउंड सुनाते हैं हम आपको। इसमें डीबी कलर लगा है पर इसकी जो साउंड है ना बहुत सही है भाई। ओ भाई ये एकदम मस्त साउंड है। और हम निकलते हैं यहाँ से। आंटी जी कैसे देख रही है हमको। सो गाइस फाइनली हम रुके थे एक मस्त सी लोकेशन पे और यहाँ से आप देख सकते हैं पीछे पूरा चंपावत दिख रहा है और अभी हल्की हल्की धूप आई है और पीछे हमारे पवन भैया अभी फोटो खिंचा रहे हैं अपनी। और हेलमेट पहनने के बाद तो भाई बाल ऐसे ख़राब हो जाते हैं ना। और अभी अपनी गाड़ी पे हमने एक्राफोबिक का दूसरा एग्जॉस्ट लगाया था और दोनों की साउंड आपको सुनाई, तो अभी बताना कैसी लग रही थी। और अभी निकलते हैं यहाँ से। डीबी कलर लगाने के बाद तो काफ़ी हद तक आपकी जो आवाज़ है ना वो बहुत कम हो जाती है, ये बात तो है। और अभी आप मस्त मौसम देख सकते हो। उधर साइड कोई धूप बची है, इधर को तो धूप चली गई है। मेरे को अभी तक मेरा माइक का कनेक्टर भी नहीं पहुंचा खटीमा से भाई। वो जिस बंदे से हाथ में भेजा था वो बंदा ही गायब हो गया है। वो फ़ोन ऑन भी नहीं उठा रहा अब तो। वो तो सही है मैंने दूसरा माइक ख़रीद लिया था, नहीं तो फिर ऐसा ही हो जाता। पर सब कहते हैं मोनो का माइक बढ़िया है और मेरे हिसाब से तो भाई एक बार ख़रीद लो बोया का माइक। मोनो के माइक में दिक्कत आती रहती है। और अब कार से चलाने दो यार। ये एडा सही है सही है। अरे सही है सही है। अरे जाओ अरे जाओ आज जाओ। अरे जाओ यार, रोकी क्यों यार। हाँ